जैसे कि सारे के सारे टोन्स आपके वॉच में सुनाई देता है, चाहे इंस्टाग्राम की रील स्क्रॉल कर रहे हो, चाहे फेसबुक की रील्स, कहीं भी आप स्क्रॉल कर रहे हो तो सारे के सारे जो रिंगटोन्स हैं इसी में आते रहते हैं। तो उससे लोग बहुत ज़्यादा परेशान हैं, तो वो भी हम आज ले लेंगे। फ़िलहाल हम चेक करते हैं कोई अपडेट आया इसका क्या। अपडेट आया तो बहुत अच्छी बात है, नहीं आया तो फिर और भी अच्छी बात है। क्यों? क्योंकि हम यहाँ पे इश्यूज़ को तो रिजॉल्व कर ही देंगे सारे के सारे आपके। सो गाइस बेसिकली बहुत सारे लोग वैसे कह रहे हैं कि कोई अपडेट आया क्या विजनरी का। तो विजनरी मैंने अनबॉक्सिंग रिव्यू कर रखा है और डेडिकेटेड बहुत सारी वीडियो बना रखी हैं इसके रिलेटेड, क्योंकि इश्यूज़ आ रहे थे लोगों को। और फाइनली यहाँ पे ये मेरे पास सिल्वर वेरिएंट है। बहुत सारे लोग पूछ रहे थे कौन सा ये कलर है, मतलब बहुत टाइम से। तो ये सिल्वर वाला है, देख सकते हो इस तरीके से मिल जाता है आपको। और यहाँ पे 2 बटन्स मिलती है। क्राउन ये वर्किंग है प्रॉपर्ली, आवाज़ भी आती है इसमें से कट कट की। और यहाँ पे आपको ये 1.78 इंचज़ की एमोलेड डिस्प्ले मिलती है ऑलवेज ऑन। स्ट्रैप की क्वालिटी बहुत अच्छी है वैसे इसकी, और ओवरऑल लुक और फील अच्छा है। एप्पल की वॉच को रिजेंबल करती है, देख सकते हो। अगर आप पहन के घूमोगे तो डेफिनेटली सामने वाला पूछेगा कि उसको लगेगा कि एप्पल की वॉच ही आपने पहन रखी है। एग्जैक्टली हूबहू वही लगती है वॉच ये। तो गाइज़ सबसे पहले ये बता दूँ आपके कौन से रिस्ट पे बेटर लगेगी वॉच। ये लास्ट टू मीडियम रिस्ट पे अच्छी लगेगी, थिन रिस्ट पे बहुत ज़्यादा बेटर नहीं लगेगी। बट एक बार देख सकता है बंदा, बट स्किनी रिस्ट के तो बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करता है। स्किनी रिस्ट वालों को प्रॉब्लम है, तो उसके लिए मैं डेडिकेटेड वीडियो लेके आ जाऊँगा। फिलहाल हम इसको ऑन करते हैं, और मैं इसको पर्टिकुलरली बहुत टाइम से यूज़ कर रहा हूँ, और बैटरी बैकअप भी अच्छा है इसका। डीपर ब्लैक स्पंजी कलर्स देखने को मिलते हैं इसमें। और कुछ इश्यूज़ भी थे लोगों को, वो इश्यूज़ भी मैं लेने वाला हूँ। वैसे अगर इश्यूज़ नहीं भी हैं तो साइड रख दो इश्यूज़ को। मैं यहाँ पे जो iOS के साथ डिवाइस के साथ जो इशू आ रहे हैं लोगों को, तो यहाँ पे iOS डिवाइस के साथ ये पेयर हो जानी चाहिए वैसे इस तरीके से। सो गाइस देखते हैं, यहाँ पे मैंने iOS डिवाइस के साथ पेयर कर लिया वैसे वॉच को। और यहाँ पे दाफिट एप्लीकेशन खोलेंगे हम। दाफिट एप्लीकेशन में चेक करेंगे यहाँ पे कोई अपडेट आया क्या इसका। तो अपडेट आया एक बार चेक कर लेंगे यहाँ पे, अगर तो बहुत अच्छी बात है। बट अगर नहीं आया होगा तो प्रॉब्लम की बात है। वैसे अप टू डेट दिखा रहा है यहाँ पे। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे जो इश्यूज़ आ रहे हैं लोगों को, जैसे कि यहाँ पे अगर मैं कोई भी सॉन्ग प्ले करता हूँ थ्रू इंस्टाग्राम या यूट्यूब पे कुछ भी, तो वॉच में सुनाई देता है। तो इसका सॉल्यूशन क्या है यहाँ पे हम चेक करते हैं। विजनरी में खासकर मतलब इसका सॉल्यूशन क्या है, मतलब वो चेक करना चाहिए। तो यहाँ पे हम चेक करते हैं, हम नो कॉपीराइट म्यूज़िक लगाते हैं। वॉच में बज रहा है, ठीक है। अब इसको बंद कैसे करना है, मतलब अगर हम सपोज़ इसमें जाते हैं 1 सेकेंड, म्यूज़िक प्लेयर में जाते हैं, तो यहाँ पे क्या होगा कि यहाँ पे आपका कोई ऐसा ऑप्शन नहीं होगा बंद करने का, ठीक है। आपके आईफोन में मतलब सारी की सारी जो रिंगटोन्स हैं, मतलब सारे के सब कुछ इसमें सुनाई देगा। तो ये इशू आ रहा है लोगों को, और इसको हम रिजॉल्व करेंगे। वैसे कहाँ गया, म्यूज़िक वाला ऑप्शन नहीं दिख रहा है मेरे को यहाँ पे, ये रहा। तो यहाँ पे देख सकते हो वो ऑफ हो गया है। बट यहाँ पे दोबारा प्ले करते हैं, अब इसमें आ गया है। अब हुआ क्या कि मतलब ये आपका लोकल म्यूज़िक पे चला गया। यहाँ पे देखो, मैं दिखाता हूँ आपको, ये रहा लोकल म्यूज़िक पे। बट अगर मैं फ़ोन म्यूज़िक पे करूँगा तो आपका फ़ोन म्यूज़िक इसमें बजेगा, वॉच में नहीं देगा। देखो इसमें आ रहा है। अब इसको ऑफ़ कैसे करना है, मतलब फ़ोन में आए तो आपको करना है क्या, यहाँ पे जाना है ये, ठीक है। और यहाँ पे फायरबोल्ट ऑडियो लिखा हुआ है, यहाँ पे आपको टैप करना है। तो यहाँ पे इस पे जाना है आपको म्यूज़िक प्लेयर पे, और यहाँ पे आपको देखो फायरबोल्ट ऑडियो लिखा हुआ है। यहाँ पे हम टैप करते हैं, ऊपर की साइड ये जो है ऑप्शन, आपको इसको टैप करना है। और यहाँ पे आपको ऑडियो 046 पे इस पर कर देना है, दैट्स इट। तो आपके फ़ोन में ही बजेगा ये, आपके वॉच में नहीं रहेगा, ठीक है। अब कॉल मिलेगा कि नहीं मिलेगा वो चेक कर लेते हैं। यहाँ पे क्या पता कॉल वाला ऑप्शन कट गया हो, तो वो भी चेक कर लेते हैं एक बार। नहीं गाइस, कॉल वाला ऑप्शन जो है वो प्रॉपर्ली है। तो प्रॉपर्ली यहाँ पे अब आपकी जो भी इशू है वो सारा का सारा रिजॉल्व हो गया। देखो नो लॉन्गर विजनरी में आपको जो वो इशू था वो नहीं होगा अगर आपके पास iOS डिवाइस है, ठीक है। सेम अप्लाई होता है आपके एंड्रॉयड डिवाइस के साथ। एंड्रॉयड डिवाइस पे हम एक बार चेक कर लेते हैं। इसको मैं डिस्कनेक्ट करता हूँ यहाँ से, और यहाँ पे हम बंद कर देते हैं, ठीक है।
अब क्या होगा, हम एंड्रॉयड से पेयर करेंगे इसको। एंड्रॉयड से पेयर करने के लिए आपको करना क्या, सिंपल सा प्रोसेस है वही वाला। ये देखो डिस्कनेक्ट हो चुका है प्रॉपर्ली। आपको दाफेट एप्लीकेशन एंड्रॉयड में भी खोलनी है। तो यहाँ पे मेरे पास आ चुका है एंड्रॉयड फ़ोन, और यहाँ पे हम दो चीज़ें ऑन कर लेते हैं, ब्लूटूथ और लोकेशन। यहाँ पे इसको साइड करते हैं, लोकेशन ये रहा, ठीक है। अब गाइस यहाँ पे हमको दाफेट एप्लीकेशन खोल लेनी है। कहाँ गई दाफेट, ये रही। अब यहाँ पे ये पुरानी वाली वॉच मैं हटा दूँगा फ़िलहाल, तो यहाँ से ये वाली ये ऑन कनेक्टेड थी मेरी। तो यहाँ पे हम सर्च करेंगे 046 आ जानी चाहिए, देखो आ गई है। इसको आपको कनेक्ट कर लेना है और तुरंत हो जाएगी कनेक्ट, ऐसा कोई दिक्कत नहीं होगी। वाइब्रेशन आएगा आपकी वॉच में, कनेक्ट हो चुकी है। बट कॉलिंग वाला फीचर अभी इसमें ऐड होगा, देखते हैं यहाँ पे। अभी ये नोटिफिकेशन आ जाता है तो ठीक है, नहीं आता है तो आपको यहाँ पे चेक कर लेना है। देखो फ़ोन कॉल तो ऑन है। तो यहाँ पे हम सेटिंग में जाएंगे, ब्लूटूथ, यहाँ पे सर्च करेंगे 046 करके, आ जाना चाहिए। तो यहाँ पे देखो आ चुका है, ये रहा, ऑडियो प्रोफाइल कनेक्टेड, ठीक है। अब यहाँ पे कॉल आपकी मिल जाएगी सीधे। तो यहाँ पे कॉलिंग फीचर आपका वर्क करेगा, देखो आ चुका है। अब गाइस होगा क्या, जैसे कि वापस से मतलब अगर जैसे कि इसमें आप कोई भी सॉन्ग प्ले करते हो, कुछ भी प्ले करते हो, तो आपके फ़ोन में ही अब गाइस कुछ भी आप इसमें प्ले करते हो मतलब फ़ोन में, तो आपकी वॉच में ही आएगा। तो ये इशू कैसे रिजॉल्व होगा, सपोज़ मैं एक नो कॉपीराइट म्यूज़िक प्ले करता हूँ, देखता हूँ यहाँ पे, तो यहाँ पे वॉच में आ रहा है सब कुछ, ठीक है। अब लोग परेशान हो जाएंगे कि स्क्रॉल करोगे इंस्टाग्राम, फेसबुक, लिंक्डइन, कहीं की भी मतलब आप रील या कुछ भी सुनते हो आपके वॉच में आएगा। तो वो करना कैसे बंद, क्योंकि इससे बैटरी भी ज़्यादा खत्म होती है, ऑब्वियस सी बात है। तो इसको बंद कैसे करना है, सेटिंग पे जाना है सबसे पहले, यहाँ पे आपको जाना है इसमें, और ये जो है ना आपका ऑडियो फायरबोर्ड 046, यहाँ पे जाके ऑडियो वाला प्रोफाइल बंद कर देना है आपको, ये वाला ऑडियो वाला, दैट्स इट। कॉलिंग लगेगी आपकी, बट यहाँ पे जो इशू आ रहा था आपका वो रिजॉल्व हो जाएगा। 1 सेकेंड मैं दिखा देता हूँ आपको, यहाँ पे फ़ोन में आने लगा है, ठीक है। वॉच में इशू अब ये रिजॉल्व हो चुका है, बट यहाँ पे कॉल भी आप मिला पाओगे, ऐसा कोई दिक्कत नहीं है, कॉल आपका बंद नहीं होगा, कॉल कनेक्टेड है अभी भी। ये देखो कॉल कनेक्टेड है, ठीक है, प्रॉपर्ली, ठीक है। अब एक चीज़ है और कि मतलब वॉइस असिस्टेंट आपका इन फ़ोन काम नहीं करेगा, क्योंकि आपने ऑडियो प्रोफाइल बंद कर दिया है। आप मतलब इन द वॉच इटसेल्फ काम नहीं करेगा, फ़ोन में काम करेगा। देखो मैं दिखाता हूँ यहाँ पे सपोज़ ये रहा, व्हाट इज़ द वेदर ऑफ फरीदाबाद, देखो इसमें नहीं दिखा रहा है, इसमें दिखा रहा है, ठीक है। तो ये है मतलब डिफरेंस। अगर आप ऑडियो प्रोफाइल बंद कर देते हो तो आपका वॉच में नहीं बताएगा, और एज सच अप्लाई होता है आपके iOS डिवाइस के साथ, राइट। तो गाइज़ ये था एक सिंपल सा वीडियो, जहाँ पे अपडेट तो अवेलेबल नहीं है इस वॉच का, बट कहीं ना कहीं आपका ऑडियो प्रोफाइल या आपका iOS डिवाइस के साथ कोई इशू है, या मतलब एंड्रॉयड डिवाइस के साथ ऑडियो प्रोफाइल बार बार वॉच में ही आ रही है, तो वो मैंने रिजॉल्व कर दिया है। तो गाइज़ कैसी लगी ये वीडियो ज़रूर मेरे को कमेंट बॉक्स में बताना। वैसे इस वीडियो को शेयर करो, बहुत सारे लोगों को इशू आ रहा है और इसी वजह से लोग वापस भी कर रहे हैं वॉच को। तो गाइज़ ऐसा सच्ची बड़ी दिक्कत नहीं है, आराम से रिजॉल्व हो जाएगा। और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, बेल आइकन कॉल कर दो। मिलता हूँ आपसे भी अगली वीडियो में, टिल देन बाय बाय।